Hallo zusammen, ich bin Ashish von Keymastery 2.0, wo die Finger fliegen und die Ergebnisse sprechen. Heute mache ich etwas ganz Besonderes. Ich tippe und spreche Deutsch gleichzeitig. Los geht's! पैसे सिलेक्ट कर लेते, सिलेक्ट लैंग्वेज इंग्लिश, डेट सिलेक्ट कर लेते 25 की, डिफरेंस, नेक्स्ट, चलो एक टेस्ट स्टार्ट करते हैं फिर। ये हमने UPSSC का टेस्ट लगा लिया है। स्टार्ट टाइपिंग पे क्लिक करते हैं और स्टार्ट करते हैं। हम टाइपिंग करते करते जर्मन पढ़ेंगे थोड़ी सी, ठीक है, लेट्स गो। चलो पढ़ते थोड़ी जर्मन। Ich habe einen ganz normalen Alltag। आज मेरा जो डे था वो बहुत ही नॉर्मल था। Von Montag bis Freitag stehe ich meistens um 6:30 auf। तो मंडे से फ्राइडे मैं मोस्टली कितने बजे उठता हूँ? 6:30 बजे। Zuerst dusche ich, सबसे पहले मैं नहाता हूँ। Und trinke eine Tasse Kaffee, और मैं 1 कप कॉफ़ी पीता हूँ। Dann esse ich mein Frühstück, उसके बाद मैं अपना ब्रेकफास्ट करता हूँ। Um 8 Uhr fahre ich mit dem Bus zur Arbeit। तो 8 बजे मैं क्या करता हूँ? अपने काम पे जाता हूँ बस से। Ich arbeite in einem Büro, मैं एक ऑफिस में काम करता हूँ। Und habe viele nette Kollegen, और वहाँ पे मेरे जो कलीग्स हैं वो बहुत प्यारे हैं। Wir verstehen uns gut, हम सब एक दूसरे को बहुत अच्छी तरह जानते हैं। उन लाखन ऑफ्ट सुजामन, और मिलके हंसते हैं। Ich schreibe viele E-Mails und telefoniere mit Kunden। तो मैं क्या करता हूँ? मैं ईमेल्स लिखता हूँ और कस्टमर्स को कॉल करता हूँ। अब आगे टाइपिंग करते हैं।
जैसा कि आप देख सकते हैं गाइस, नेट स्पीड आई है 32 की, बैक स्पेस आया 2 और फुल मिस्टेक्स आई है 0। तो जैसा कि मैं हमेशा अपनी वीडियो में कहता हूँ कि आप कितना भी स्लो कर लो, आप UPSSC का टेस्ट ऐसे ही पास कर सकते हो। इसमें हमारा कंसंट्रेशन आपको पता है बिल्कुल ज़ीरो था। हमने जर्मन पढ़ी, उसका मीनिंग पढ़ा और हमने साथ में टेस्ट भी किया। तो रिज़ल्ट आपके सामने है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, मेरे चैनल को आप लाइक कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो और कमेंट कर सकते हो। Dankeschön. Tschüss.